हाँ हेलो। हाँ हेलो किए आपण किए आपन किए कहते कहले मु कहीं कहबी मु किए कहूची आपण फोन करछन जाननते किए कहउछन्ते अरे एक्चुअली मु तो मोर जने संग को लगेइतिले आपन फोन उठेइछन्ते से पे आपन निज नाटा कहि दियंतु। मु कहीं मो ना कहबी आपण सांग को लगेजन सांगर ना जाननते रखंतु फालतू पई समय नै मो अरे कथि सुनंतु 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 रागंतु ना ना रखंतु फोन ససలు గగలు గగలు నినిలు ససలు నినిలు గగలు నినిలు గమదని సగ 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 మగ సని దని దని సగ సని దమ గమ గములు अरे आपन रागी फोन कर देले जे रागिबिनी मु अपोजिशन कथा होइनी अपरिचित आपन परिचय मागिले पर आपन ना करंती परिचित होई जिवा। आँखियाँ मेरी पूछ रही है दिल को मेरे चैन नहीं है कितने लड़ाइयाँ तो आँखियाँ कितने लड़ाइयाँ कैसे तुझको मैं बताऊँ राहें तेरी तकती जाऊँ नींद चुराइयाँ तो मेरी नींद चुराइयाँ धड़कन ये कहती है दिल तेरे बिन धड़के ना एक तू ही यार मेरा मुझको क्या दुनिया से लेना। धड़कन ये कहती है दिल तेरे बिन धड़के ना एक तू ही यार मेरा मुझको क्या दुनिया से लेना। संपर्कर परिभाषा तुम मोर दुर्बलता भी तुम पाई शब्द नहीं मो पाखरे कारण तुम्हें मो पाई क्यों शब्दकोशरू कम कि रंग नंबर हाथ गंठी जाए लंबा रास्तार मो सहयात्री भी तुम हाँ एबे मो जीवन साथी भी ए भितरे केते मलय बहिछि तो केते फगुण भी रंग दे जाइछि पुणी केते गछ पत्र झड़ा भी देइछन्ति हेले आम संपर्क सेंदी चिरहरी ठोई रहिछि बो रागरुषा मान अभिमान सत्य संपर्कर डंगा को आगे नेबार कौशल भी तमठू ही शिखिछि एतिकी कहबी केवल ए जन्म नुहे सबु जन्म रे तुम मोर हंसपर है जीवन अमड़ा बाटर मते कड़े निथा आ मु आजीवन तुम हाथ धरी चलता तुझ में रात मेरी तुझ में दिन मेरे लम्हा एक जीऊं ना मैं तो बिन तेरे। रंग नंबर अजଣା नंबर से अजଣା नंबर दिने जीवन साथी हम आ मोर भल पाइबा जो केमिस्ट्रीटा एमती हम मो जीवन साथी एमती चयन हम केबे भाभी नथिली। रंग नंबर रु भल पाइबा हैला भल पाइबा परे देखा हैला और देखावा परे भल पाइबा आउरी गाढ़ हैला। एक पल की भी अब तो दूरी ना मुझको देना एक तू ही यार मेरा मुझको क्या दुनिया से लेना। एक तू ही यार मेरा मुझको क्या दुनिया से लेना। आशा करछि दिजण एमिति किटपिट रहू कारण किटपिट ही हमके बेसी भल लागे किटपिट न होले मु तांसा झगड़ा न कले मते भल लागेनी सेथि पई हम दिजण के रिलेशनशिप म सबुर बेस्ट रिलेशनशिप रे भल लागे कारण प्रत्येक हम रात्रि झगड़ा लागो सखाळ पुणी म्यूचुअल एज ए बेस्ट फ्रेंड हिसाब रे सब बेले रही चाहूँगी समस्त ड्रीम थाए जे तार बेस्ट फ्रेंड ही तार जीवन साथी हो से दृष्टि बहुत बेसी सौभाग्यशाली मु चेष्टा करी जे केबे भी तांको थरे भी न लागो जे से मते चूज करके भूल करछंती ई कथा जेंति केबे भी न लागो सब भल पाइबा देबी आपन मानकर आशीर्वाद भी निहति दरकार। आंखें ये कहती है तू सामने मेरे रहना एक तू ही यार मेरा मुझको क्या दुनिया से लेना। एक तू